ये दादी अपने घर की सभी रोटियों को खा जाती है। भूख और बढ़ती है तो दादी मुर्गी के सभी अंडों की आमलेट बनाकर खा जाती है। लेकिन फिर भी दादी की भूख खत्म नहीं होती तो दादी बकरी को गुस्से में दूध लाने के लिए कहती हैं। फिर बकरी बाजार से दादी को बहुत सारा दूध लाकर दे देती है। दादी बिना सोचे समझे पूरे दूध को गटागट पी जाती है। फिर अचानक दादी का पेट खराब हो जाता है और दादी के पेट से सारा खाना बाहर निकल आता है। फिर दादी गुस्से में बकरी को मार मार कर भगा देती है। अब बकरी अकेली हो जाती है और बहुत रोने लगती है क्योंकि किसी ने लाइक